left. One more right. मैम थोड़ा सा बोल कर Let's get started. Okay. Please settle down, guys. Okay, the first question is for Mr. Arbaaz Khan. So, we heard you shot a very emotional scene in minus temperature in United States. How did you feel, or how did you just not feel? Well, good evening, everyone, and thank you very much for being present here. It means a lot to us and our film, and all the encouragement and support that you give is very encouraging. Thank you. Now, coming back to your question, you know, as actors, we tend to shoot in extreme conditions. You know, sometimes it's very hot, sometimes it's very cold. So, when we are involved in our work, we kind of really don't give too much of thought. When I did a film called Maatujai Salaam, also I was shooting in like minus like 5 degrees and all that. But this time, it was what? How much? Minus 10, 12. Minus 10 and 12, which I was not even used to. And then there was this wind chill factor. But when you are involved in the scene, then you don't know where the warmth comes from. So, mere mein bhi kahi, I mean, the temperature, I felt like I was like, I think Manjari, you were with the scene? I almost started feeling hot. In any case, so it was like that, you know. So once you're involved, then it really doesn't matter what the temperature is. So it was a good experience, though. Awesome. We shot in some beautiful locations, and we shot in America. The film is so beautiful in the way it's been shot, and the locations and all are so wonderful. It's really a privilege to be a part of this film. Which is your favorite location? Well, we shot in Maryland, you know, so we shot in some really good location. We shot in Washington, D.C. Wow. So we shot, yeah. Constitution Hall. Yeah, we shot over there. So it was very nice, yeah, lovely.
Awesome. So the next question is for Prem sir. Sir, what was the best part about playing your own character, which is Shaukat Ali Mirza Kavali Wale? Kavali Wale. Karachi Wale. Zahir baat ye hai ki aap sab log to jante hi hain main kitna sharif aadmi hoon. To abhi to wo role to nahi kar raha abhi aise hi Mirza sahab kabhi chacha jaan kabhi dada jaan kabhi pita ji aise role karta hu. बड़ा अच्छा लगा ये रोल करते हुए इट वॉज डन वेरी वेल रिटन वेरी वेल बाई केशव एंड केशव इज़ अ वेरी इनोवेटिव डायरेक्टर वेरी हार्ड वर्किंग एंड ही गेव सम एक्सेलेंट सीन्स एंड शॉट्स विच आई वॉज वेरी प्लीज टू सी दैट बिकॉज हिज आइडिया इज वेरी डिफरेंट दैन मोस्ट ऑफ द फिल्म डायरेक्टर्स हियर इन दिस कंट्री सो होपफुली विद योर cooperation, this picture will succeed and I wish the entire thing very much and Purnima ji, who is the producer and the financier of the film, she has also done a very great job in organizing things and everything is gone on beautiful manner. Thank you so much. All the best. Love you. Thank you, sir. So, Himanshu. Why so much of a gap after Yaar Yaar? What took you so long to come back when girls are dying to see you on screen? Were you waiting for me? Kind of. Just like many other women. So, oh, thank you so much. Many, many other girls, yeah. So, aate rehna padega fir to. Definitely. After Yaar Yaar, actually, things were going really good and people were really, really appreciating. Everybody was really appreciating and my songs were everywhere. And I think abhi tak baj rahe hain har jagah. Blue hai pani pani pata nahi. I think hum logon ne sabko finally batai de ki pani garam blue hota hai. But after that, for all the movies I was approached, to mujhe aisa laga main yahan hero banne aaya hoon, lekin sab wo master banane mein aa gaya mere ko. School characters, more of school and college bhi I think bahut mushkil dikh raha tha then it was only school so I'd asked my director producers and all my friends that what should I do next so they were like I think yaar abhi tu bahut chhota lag raha hai to ek aadh saal ka kuch gap le thoda body bana apna and groom yourself and kuch different dikha so I think 1.5 year later you can see wahan pe bhi aur yahan pe bhi kuch lag raha hai to bata dena yaar difference Thank you so much. Ashutosh sir, what made you take up this role when you are so choosy about your movies anyway? I mean, it takes ages to see you on screen. So, why this movie? देखिए होता ये है कि हर माँ अपने बच्चे को राजा बेटा कहती है और जब किसी फिल्म में आपको राजा बनने की नौबत आ जाए तो आप तुरंत उसको स्वीकार कर लेते हैं So, I am playing a role of a prince of Mewar. Wow. तो ये और लोग पैसे दे के राजा बनते हैं इसमें मुझे राजा बनने के लिए पैसे दिए गए हैं पूर्णिमा जी और केशव के द्वारा लेकिन जिस तरह से केशव जब आए थे इस स्क्रिप्ट को लेके और इन्होंने जो नरेशन दिया था और इनके हाथ में स्क्रिप्ट नहीं थी लेकिन जिस तफसील के साथ और जिस बारीकी के साथ उन्होंने पूरी की पूरी फिल्म शुरू से लेके अंत तक और सुनाई और मुझे लगा कि ये एक अद्भुत सुलझा हुआ व्यक्ति है जिसको अपनी स्क्रिप्ट के बारे में अपने किरदारों के बारे में पूरा का पूरा यहाँ पे भी क्लियर है और कागज़ के ऊपर भी क्लियर है और मैंने अभी तक कभी इस किस्म का कोई किरदार नहीं किया था जो अक्सर मुझे मैं भाग्यशाली हूँ कि चुनौतीपूर्ण और बड़े चैलेंजिंग और ग्रे शेड के किरदार मिलते रहे हैं या ये कहें कि नेगेटिव रोल्स को हमने बहुत पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ किया है इसलिए उसका एप्रिसिएशन भी मिलता रहा है लेकिन इस किस्म का किरदार कभी हमारे हिस्से में आया नहीं था और हमें लगा कि विक्रम प्रताप सिंह अगर कोई हो सकता है और वो एक ही होता है और वो हम हैं तो ये कर लिया गया बेशक सर थैंक यू सो मच थैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद मंजरी I have one personal question, then we'll ask the other one. You are one of those very few actresses to shoot next to White House, and I would have been extremely intimidated if I was there. Were you?
I think more than me, the police out there was intimidated by my presence out there because they were like, I know what this girl is going to do to the White House. She's just looking and mesmerized. I don't know what she's going to do. So they just kicked me out from there. That's what happened. Okay. And what was the hardest part about playing Alia? You obviously can't reveal much, but some challenge that you faced because you were playing Alia. I think Alia by far is the most difficult role I have played till now. And I've worked very, very hard on this. So I mean, like you'll watch it in the film. I hope it's come out really nice the way I've done it. But it was difficult, especially because she didn't have a particular character throughout the film. The whole film, she's switching from, you know, there's some change that's happening. Like in everybody's life, you know, when you are growing up as a teenager, and then you know, when you keep growing up, like you have so many lessons you learn in life. And that changes you as a person at every step, and you know, you become a more evolved person. So there's a little graph, there's a huge graph in the character which keeps going up and down. So yeah, so that's why it was very difficult. Awesome. So Purnima ji, despite being right from the heart of Hollywood, what made you produce a Bollywood movie? Because you're very close to LA and Hollywood projects, and I know everything. So why Bollywood and why Jeena Isi ka naam hai? That's a very good question, because I am an Indian from by birth. But if you really want to bring out emotions and if you really want to bring out character, I think a Bollywood movie are the best movies. They really can pull out the character in a person. Yeah. So, that was so kind of Mr. Premji. Yeah, so even if you have... Writing a story is something, but when you enact that same character, I would any day hang my hat on a Bollywood movie, because in that 2.5 hours, you have basically traveled so far from your emotions, your characters, that you have lived, I think, every part of your life in those 2.5 hours, if the movie is still 2.5 hours nowadays. That's the reason why I said if I have to do anything, then I would like to tap on this Bollywood market, because people here know how to express. People here know how to express their sorrow, their joy, and their fear, their emotions. So that was the main reason. And I think I'm very happy. That you chose Jeena Isi ka naam. Correct. Thank you so much. Can we have the mic for Stanton now? Stanton, your love for India is pretty evident, but your love for Bollywood isn't. So have you seen Bollywood movies, or is it your first ever venture in a Bollywood movie behind the scenes or front? We watch Bollywood films all the time. Which is your favorite? This one. Ah, that's a good one. It's increased my reading skills, because I have to read the subtitles. Yeah, you need subtitles. Unfortunately, I miss a little bit of the storyline because I'm reading, you know, but all in all, I've really appreciated Bollywood films for love stories, things like that. Dancing. And we gather together as family and watch a lot of movies together with the brothers and sisters, and love it. Thank you. So guys, now you can take over, and whatever questions you want to ask, just raise your hand and you'll get the mic, and then we can take it. Thank you. मैं बड़ा ही overwhelmed हूँ अभी. मैं क्या बोलूँ क्या ना बोलूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है. But I like to thank my entire crew, my cast, Arbaaz sir, Rajatosh ji, all Prem Chopra sir. It was looking very difficult when we were initially looking for the casting and everything. तो मैंने सोचा था कि क्या करें. But I thought कि let's try. तो अरबाज सर से पहले मुलाकात हुई तो आई वॉज वेरी मच नर्वस कि क्या बात होगी क्या नहीं होगी वॉट विल ही से. एंड देन यू नो पॉजिटिव रिप्लाई मिला तो मुझे और इनकरेजमेंट मिला तो मैं थोड़ा और बदमाश हुआ. मैंने कहा और मैं आगे ट्राई करता हूँ. इसी तरह से आशुतोष सर, प्रेम सर के पास जाते हुए तो मैं खुद इतना घबराया हुआ था कि मैं क्या बोलूँगा कैसे समझाऊँगा. लेकिन आई मीन आई एम थैंकफुल मेरी स्टार कास्ट ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है फिल्म के अंदर. आई एम वेरी हैप्पी विद परफॉर्मेंसेज. आई एम वेरी हैप्पी विद द काइंड ऑफ कैनवास दैट वी वांटेड टू क्रिएट. सो यू नो ऐसा नहीं लगता है फिल्म को देख के कि आप यू विल फील दैट यू आर इन सम अदर वर्ल्ड. हर एक जगह पर, हर एक लोकेशंस पे, हर एक चीज़ पर हमने बहुत मेहनत की है फिल्म के अंदर. इट्स लाइक 30-35% VFX हैं, CG है, एनिमेशन हैं, और
म्यूजिक है, इट्स लाइक इट्स सागा फिल्म, इट्स अ बिग फिल्म, बिग कैनवास फिल्म. तो हम चूँकि हम पहली बार बना रहे हैं, लेकिन आपको देख के लगेगा कि कोई एक बहुत एक अच्छी फिल्म आपको देखने को मिलेगी कुछ ही दिनों में. और मेरे पास अभी वर्ड्स नहीं हैं, बट आई एम वेरी थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू टू यू केम हियर टू एनकरेज अस. थैंक यू वेरी मच माई स्टार कास्ट, अरबाज सर, आशुतोष जी, एवरीबडी, थैंक यू वेरी मच. ज़्यादा बोलूँगा तो फिल्म के ऊपर रिवील हो जाएगा, इसलिए मैं चुप्पी करके आई हैंड इट ओवर टू यू इफ यू वांट टू आस्क एनीथिंग. थैंक यू सर. सो वी हैव समवन हु वांट्स टू आस्क समथिंग. Before you leave, sir. Thank you. May I am really very happy to come here. And the biggest thing is, at least some good people have come to Bollywood. And I really wish that this picture should be successful, so that they will make some more better pictures, and this picture will be a success. And I definitely wish you best of luck for this. So thank you very much. आशुतोष जी, आपसे सवाल है इधर आपके फ्रंट में, रितेश ईटीवी से. आपके लिए जीना किस चीज़ का नाम है? आप क्या कहना चाहेंगे, क्यों आपने ये सब्जेक्ट चुना इस फिल्म का? देखिए मेरे लिए जो जीना है वो ये है कि अगर आपके मन में जो करने की इच्छा है उसे अगर आप अपनी पूरी ईमानदारी के साथ बिना किसी अवरोध के कर पा रहे हैं फुल स्विंग में, तो जीना उसी का नाम है. और मुझे लगता है कि आशुतोष राणा का प्रोफेशन भी एक्टिंग है, आशुतोष राणा का एजुकेशन भी एक्टिंग है, और आशुतोष राणा का पैशन भी एक्टिंग है. तो इस वजह से मेरे लिए जीना इसी का नाम है. ये तीनों चीज़ें एक जगह मिल रही हैं, और मैं इसलिए भी कर रहा हूँ कि इसमें वो आपने किरदार का लुक देखा, और मुझे लगता है कि अगर इस किस्म के लुक का किरदार है, ये सिर्फ एक फ़ोटो देखी है आपने, और इसके कई किस्म के रंग, दो फोटो देखे हैं आपने अभी, एक उस तरफ थी क्लीन शेव और एक इस किस्म के जो जिसमें जब मेरी एंट्री हुई थी, तो इसमें कई सारे ऐसे रंग हैं जिसको आशुतोष राणा ने अभी तक कभी टच नहीं किया था. और मुझे लगा कि एक एक्टर के रूप में अगर ये एक्सप्लोर करने का मुझे मौका मिलता है तो ये अपने आप में बहुत चुनौतीपूर्ण है. और मुझे इस बात की खुशी है कि जो 100% उस समय हमारे पास था वो हमने जान लगा के किया है. और अभी तक मेरे जितने भी परफॉर्मेंसेज हैं, ये प्रसन्नता की बात है कि आप लोगों ने फिल्म का कुछ हुआ हो लेकिन पीठ हमारी ठोकी है कि शाबाश तुमने बहुत अच्छा काम किया. तो इस बात की हमें प्रसन्नता है कि ये फिल्म भी बहुत अच्छी लगेगी और ये किरदार भी आपको बहुत रास आएगा. अरबाज आपसे सवाल है, जैसा कि सर ने कहा कि जीना जो भी मन कहता है वो कहना चाहिए, आपके हिसाब से जो चीज़ कोई भी अगर कहता है तो आप किस चीज़ को पसंद करते हैं कहना या करना? इस फिल्म को आपने क्यों किया? फिल्म करने का सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि आप पहले बात तो जो सब्जेक्ट आपको सुनाया जाता है उससे आप आइडेंटिफाई करते हो, उस कैरेक्टर से आप आइडेंटिफाई करते हो, आपको कितना आप उससे रिलेट करते हो. देन द पीपल हु आर मेकिंग द फिल्म, आपको पता है कि ये फिल्म की जो जर्नी है वो एक कोई 10-15 दिन की होती नहीं है. मतलब बाय द टाइम आप एक फिल्म को आप फिल्म मेकर से मिलते हो, बाय द टाइम डिस्कशन होता है, डेटें फाइनल होती हैं, एक पूरा प्रोसेस होता है फिल्म के अंदर दौरान काम करने का, एक ऑलमोस्ट एक साल लग जाता है आपको. अब इस स्टेज के ऊपर हम आ गए हैं कि हम एक हमारा एक जजमेंट हो जाता है कि लोगों के साथ काम करने के लिए हमारा व्हाट विल बी माय इक्वेशन विद देम, यू नो, बिकॉज यू हैव टू इंटरेक्ट विद पीपल. सो व्हेन यू मीट पीपल लाइक केशव एंड यू नो ही इज यू नो मेकिंग हिज डेब्यू एज अ फिल्म मेकर, आप इनमें वो फायर देखते हैं, एक्साइटमेंट देखते हैं, इनमें अच्छाई देखते हैं, दिल करता है कि आप इनके साथ काम करें, क्योंकि ये जो जोश और जुनून लेके आते हैं हम, वी बिकम अ पार्ट ऑफ दैट एंड वी बिकम अ पार्ट ऑफ द जर्नी, एंड समटाइम्स देयर फेट एंड देयर लाइफ एंड सक्सेस कैन अफेक्ट अस ऑल्सो एंड वी लर्न अ लॉट. तो बहुत से इट्स अ होलिस्टिक अप्रोच टूवर्ड्स डूइंग अ फिल्म, कोई एक पर्टिकुलर रीजन नहीं होता है फिल्म करने का, और उसमें बीच में पैसे भी होते हैं. लेकिन व्हाट आई एम सेइंग इज दैट बेसिकली इट्स अबाउट द पीपल यू वर्क विद, इट्स द वर्क, द रोल, द कैरेक्टर इन द फिल्म, एंड आई कैन सी दैट आई एम हैप्पी. जो मैंने डिसीजन लिया इज द राइट डिसीजन, बिकॉज आई कैन सी द फिल्म बीइंग मेड विद अ लॉट ऑफ लव एंड पैशन बाय केशव. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. हाय अरबाज,
रवि फ्रॉम एबीपी न्यूज़. सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा कि आप नवाजुद्दीन के साथ एक फिल्म कर रहे हैं, उस फिल्म के बारे में कुछ जानना चाहेंगे हम. बहुत एक्साइटिंग प्रोजेक्ट लग रहा है. आई वुड हैव लव टू स्पीक अबाउट दैट. उसका मौका मिलेगा जब सोहेल अपनी फिल्म का प्रमोशन करेगा तब. आपने जो सवाल पूछा है उसका जवाब मैं आई एम वेरी हैप्पी टू गिव इट, बट आई थिंक उसका एक सही समय होगा जवाब देने का जब हम उस फिल्म की प्रमोशन कर रहे होंगे. इस वक्त वी आर ऑन somebody else's sets, somebody else's promotion. Jina Isi ka naam hai. I think it's more appropriate that we talk about this film than to talk about some other film and some other role and some other character that I'm playing. Arbaaz, ek aur sawal ki Bollywood mein aaye din kuch na kuch vivad hota rehta hai. Again, I think Salman Khan aap is guys, let's stick to Jina Isi ka naam hai questions. This is not a platform for me to sit down and comment about other things, you know. We are talking about the film. Let it be the film promotion. Kabhi aap mujhe akele mein miloge, आपको कुछ और सवाल पूछने मेरे से, हम तब जवाब देंगे. सलमान ने जो बात बोली है, सलमान ने जो बात बोली है रेप वुमेन्स के बारे में, जो उन्होंने सुबह सुबह कहा, काफी बवाल हुआ इस चीज को लेकर. आप पर्सनली क्या मानते हैं कि उनको माफी मांगनी चाहिए जिस हिसाब से उन्होंने कहा था, क्योंकि आप भाई हैं, आप जानते हैं कि किसी. ये सवाल मुझसे आज किसी ने पूछा था. मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि नॉट एवरी question or not every incident that happens with Salman, I am supposed to be answerable to that first and foremost. Matlab Salman shaadi kar raha hai, nahi kar raha hai, Salman ki girlfriend kaun hai, Salman kya bolta hai. Salman ek 50 saal ka aadmi hai jo apne hisab se jo bolta hai, media ko bolta hai, apni zindagi jaise jeeta hai. Mujhse ye bhi pucha gaya ki aapko pata hai Salman ka hai. Maine bola maine Salman pe GPRS nahi laga rakha hai ki wo kahan hai, kidhar hai, kiske sath baitha hai. Acha aapne nahi dekha kya hua? Maine bola nahi maine nahi dekha. Aapne nahi suna kya hua? मैंने बोला नहीं मैंने नहीं सुना. तो ऐसा होता है कि आई डोंट नो, आई कुडंट कमेंट टिल आई हर्ड व्हाट ही हैड सेड, जो मैंने शाम को सुना. अब कुछ चीज़ें होती हैं कि हम बातों में बोल देते हैं, उसका हम इंटेंशन देखना चाहिए कि वो इंटेंशन क्या था. मुझे डेफिनेटली कोई डाउट नहीं है कि सलमान ने जो कहा उसके अंदर इंटेंशन बुरा नहीं था. इट वॉज जस्ट अ काइंड ऑफ, जब अपन किसी चीज़ को कंपेयर करते हैं या हमको बोलते हैं ना कि मेरे सर के ऊपर पहाड़ जैसा होता है, या कोई मैं गधे की तरह मैंने काम किया, बोला अरे अभी गधा वर्ड यूज़ किया आपने, तो कोई एनिमल एक्टिविस्ट आपके पीछे पड़ जाए. तो कभी कभी आप कुछ चीज़ें आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बोलते हैं, आपका मतलब बुरा नहीं होता, लेकिन अगर आप उसको डिसेंसिटाइज करो या आप मतलब आप उसके ऊपर ओवर सेंसिटिव हो जाओ, तो फिर आप किसी भी चीज़ के ऊपर एक विवाद या एक बवाल क्रिएट कर सकते हो. आई एम श्योर सलमान मस्ट हैव रियलाइज कि जो कंपेरिजन जो उन्होंने किया है वॉज नॉट मे बी अप्रोप्रिएट, एंड फॉर दैट इफ ही फील्स द नीड टू अपोलोजाइज ही विल अपोलोजाइज और नॉट अपोलोजाइज. वाई आर यू आस्किंग मी अ क्वेश्चन वेदर ही शुड और नॉट? आई डोंट थिंक इट्स फेयर. मेरा ओपिनियन, मैं बोलूँ हाँ उनको अपोलोजाइज करना चाहिए या मुझे मैं बोलूँ कि नहीं करना चाहिए, आई डोंट थिंक इट इज़ फेयर. आई थिंक इट इज़ हिज इशू. आपको अगर मौका मिले उनसे पूछने का तो आप पूछिए उनसे, बट आई शुड नॉट बी सेइंग कि नहीं नहीं करना चाहिए, बिकॉज मेरा जो भी ओपिनियन है, शायद मुझे लगता है कि आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोई चीज़ बोली है, एंड अगर गलती से अगर उन्होंने बोला तो मे बी ही शुड प्रॉब्ली गिव अ जस्टिफिकेशन, बट आई डोंट थिंक आई एम एंटाइटल्ड टू मेक अ कॉमेंट एंड से दैट ही हैज़ टू अपोलोजाइज. आई वुड होप दैट ही गिव्स अ क्लैरिफिकेशन फॉर वॉट एवर, बिकॉज कॉन्ट्रोवर्सी हो गई है तो उसका एक बनता है कि एक जवाब देना बनता है, क्योंकि पीपल लुक अप टू हिम, ही इज गॉट lot of following and he's like a youth icon and whatever. So if he's made a statement that does not look very appropriate, ya kaan ko acha nahi laga hai, to shayad I think in time he will give a statement. But Arbaaz, Saleem sahab ne is pe maafi mangi hai Salman ke behalf pe. Dekho, Saleem sahab is the father. Apne bachchon ke liye koi cheez agar koi logon ko lagta hai ki kuch galat hua hai, ya kabhi kabhi aadmi is wajah se bhi maafi mangta hai kyunki kisi ko koi cheez buri lagi ho, ki yaar chalo maine meri galti nahi hai, maine kuch मुझे नहीं लगा मैंने कुछ ऐसा कहा, लेकिन आपको बुरा लगा तो मैं माफी मांगता हूँ. हमेशा माफी मांगने का रीजन इस वजह से नहीं होता है क्योंकि यू आर जेन्युइनली सॉरी अबाउट व्हाट यू सेड और डन. समटाइम्स बिकॉज यू हैव हर्ट समबडी सेंटिमेंट्स, बिकॉज यू हैव सेड समथिंग दैट इज नॉट सो अप्रोप्रिएट, यू अपोलोजाइज फॉर दैट. एंड लाइक आई सेड, दिस इज नॉट द प्लेटफॉर्म टू टॉक अबाउट सलमान एंड हिज इश्यूज. वी हैव कम हियर फॉर समबडी एल्सेस वर्क. लेट्स फिनिश दैट एंड देन मे बी एट सम अदर स्टेज वी कैन टॉक अबाउट दिस. थैंक यू. आई थिंक इट्स नॉट फेयर. These people are not interested in answering what Salman Khan has said at the end of the day. Thank you so much. Hello, hello. Thank you. My question is to Arbaaz sir only once again.
आपकी एंट्री थी, उन्होंने बताया कि एज अ जेम्स बॉन्ड ऑफ इंडिया अभी एंट्री आपकी जो हुई थी, तो उन्होंने आपको ये क्या थी जेम्स बॉन्ड ऑफ इंडिया करके गलती तो, से दे दिया था उन्होंने। अभी नहीं, हर तो, चीज के ऊपर थोड़ी बिलीव कर सकते हो। नहीं, नहीं, नहीं। अभी इनसे गलती हो गई, अभी इसका जाओ, अब मेरे को जुर्माना भरना पड़ेगा। ये पूछना था कि आपने इस पिक्चर में जेम्स बॉन्ड का किरदार किया है क्या? देखो, पर्सनल लाइफ में मैं भले ही जेम्स बॉन्ड हूं, स्क्रीन पे शायद नहीं हूं मैं। हेलो हेलो, नो नो, आई मेंट इट, आई टोटली मेंट इट, ही डज लुक लाइक जेम्स बॉन्ड, एंड स्पेशली देयर आर सो मेनी जेम्स बॉन्ड्स, रॉजर मूर, शॉन कॉनरी of India, I'm saying, if they make it in India, I think they should totally take you. I'm not comparing. India में अगर James Bond picture बनेगी, तो वो मैं right casting हूँ, इनकी वजह से। Good evening to all. Hello. I'd like to ask, anyone can answer this question. इस फिल्म का नाम जीना, इसी का नाम क्यों रखा गया है? And what is the subject of the movie? You want to answer, Manjha? I can answer this question. If I give you the subject, I might be telling you the story, but I can give you a little gist of Jeena Isi Ka Naam Hai. I'll try my best to speak in Hindi also. That's good for me too. Jeena Isi Ka Naam Hai, kyunki sabke jeevan mein sukh dukh aata hai, sabke jeevan mein, you know, there's all kinds of emotions are there in someone's life. Magar Jeena Usi Ka Naam Hai, agar between those emotions, between those feelings, between that pain and sorrow and happiness, you make your way through and you come out as a winner. We always cannot blame the situation. We cannot blame the man or we cannot blame the woman. We cannot do that because Jeena isi ka hi naam hai ki hum uske beech mein se hum kaise niklenge, hum kaise jeet ban ke niklenge. So did I answer your question or did I confuse you? Yeah, okay. Thank you. Perfect. Okay, thank you. Purnima ji, Lobo dekh ke badi khushi, on your front, in your front. Lobo dekh ke badi khushi, bada accha Lobo hai, Jeena Isi Ka Naam Hai. I'm sitting here in front of you. Okay, sure. Kuch ho na ho, lekin bibiyan bahut khush ho jayengi, bibiyan Film Private Limited dekh ke. Bibiyan, ghar ki bibiyan bahut khush ho jayengi. Khush ho jayengi? Thank you very much. I think, well, jaisa ki kaha maine ki, sari galtiyan aadmiyon ki nahi hoti. ना औरतों की होती, सिचुएशन की होती है। अब उस सिचुएशन से इंसान कैसे निकलेगा? जीना उसी का ही नाम है। वाह वाह। केशव जी, थोड़ा एक्सपीरियंस अपना शेयर कीजिए। पहले आप कहाँ काम कर चुके हैं, कितना क्या, कैसे इनके साथ काम कर रहे, कैसे लगा? मेरा अनुभव बहुत ही सुखद, बहुत ही अच्छा रहा, आनंदमय रहा पूरा मेरा ये सफ़र, क्योंकि जिस लेवल, जिस तरह से हमने सोचा था, वो कई बार क्या होता है कि आप, हम सबसे बड़े क्रिटिक अपने काम के हम खुद ही होते हैं। जब भी कोई काम हम करते हैं तो हमें लगता है कि यार इसको बेहतर से बेहतर करें, लेकिन जिस लेवल पे हमने सोचा था उससे जब बेहतर हो जाए तो एक दिल को बड़ा सुकून मिलता है कि हमने जैसा सोचा उस तरह से फिल्म उभर के आ रही है। और फिल्म मेकिंग ही अपना आप संघर्षों भरा रहता है कि हर डगर, हर पल, हर वक्त आपको किसी न किसी का सामना करना पड़ता है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि जब तक मुसीबतें आती नहीं हैं तब तक काम करने का मज़ा भी नहीं आता है। तो और इसी का नाम है जीना, इसी का नाम है कि मुश्किलें आएँ, आप उसको पार करें, फिर आगे बढ़ें, फिर मुश्किलें आएँ, और जीना इसी का नाम है। तो हम तो पहले से ही इसको जी रहे थे और फिर हमने सोचा स्क्रीन पर भी जीना कर देते हैं। और आशुतोष जी के पास में जीना इसी का नाम है का बहुत बेहतरीन जवाब भी है जो उन्होंने पहले मुझे बताया था। देखिए क्या होता है, हीरो या किसी की भी ज़िंदगी जो होती है वो हीरोइक इसलिए नहीं होती कि वो किसी टेम्पटेशन में ना फंसे, बल्कि इसलिए हीरोइक हो जाती है कि वो व्यक्ति जो टेम्पटेशन में फंसने के बाद अपने आप को वापस राइज करे, खड़ा हो जाए, तब कहीं आप हीरोइक स्थिति में आते हैं। तो जिनकी भी जिंदगियां प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करते हुए अनुकूल परिणाम ले पाने में सक्षम होती हैं, उन्हीं लोगों की जिंदगी को आप जीना इसी का नाम है कहते हैं। और हमारी इस फिल्म में यही है कि तमाम किरदारों के पास बिल्कुल प्रतिकूल परिस्थितियां हैं जिसको वो अपने अपने रुतबे के हिसाब से अपने अनुकूल बनाते जाते हैं, और वो उन परिस्थितियों को चीरते हुए उनके ऊपर खड़े होकर अपने व्यक्तित्व को या अपने किरदार को खड़ा कर देते हैं, सफल हो जाते हैं।
अभी यही चीज आशुतोष राणा जी हिंदी में बताएंगे हमको. अच्छा है, अच्छा है. Any more questions? Hello, over here, Ashti. Hi. Hello. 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 No, कुछ चीजें अपन अगली मुलाकात के लिए रखें. आज तो सिर्फ लोगों का आनंद लें. Hello, over here, Ashti. Over here, over here. हेलो या हाय. दुनिया में सब कुछ मिलता है दोस्तों की वजह से मिलता है, लेकिन आपको दुश्मन नहीं दिया है. सो जीना इसी का नाम है, दोस्त है कि दुश्मन? देखिए, ये आप, ये बड़ी खुशी की बात है कि 1999 में मुझे फिल्म फेयर अवार्ड मिला था और मैंने जो बोला था वो आपको 2016 में याद है. बताइए, ये मेरे लिए एक बहुत अच्छी बात है. तो जीना इसी का, मेरी सबसे अच्छी बात है कि मैं दुश्मनों को भी अपना दोस्त बना के चलने में माहिर हूँ, तो इसलिए मुझे हमेशा से बेनिफिट ही होता है. मेरी ज़िंदगी में कभी मैंने दोस्तों को दुश्मन नहीं बनाया. एक हुनर मेरे अंदर है कि मैं दुश्मनों को दोस्त बनाना जानता हूँ. तो जीना इसी का नाम जो है वो जब आई थी तब दुश्मन थी, लेकिन होते होते दोस्त हो गई, तो बेनिफिट दे के जाएगी. अरबाज खान, अरबाज सर, मेरा क्वेश्चन आपसे है. सर, एक्चुअली आपने मेकिंग तो कंप्लीट कर ली, बट जाहिर सी बात है कि आपके घर में भी, फैमिली में भी सलीम सर ने या सलमान सर ने मेकिंग देखी होगी. तो सलीम सर ने और सलमान सर ने, हाँ, फिल्म की मेकिंग देखी, उन्होंने नहीं देखी है. ओके ओके, आपकी फैमिली में किसी ने भी मेकिंग देखी है इस फिल्म की? या नहीं सर. ओके ओके, तो मेकिंग कैसे देखेंगे अभी? नहीं, सॉरी, जो भी है अभी जो प्ले कर रहे हैं आप स्क्रीन पे, वो देखी होगी आपकी फैमिली में? नहीं देखी है ना, मैंने खुद ने नहीं देखी है, तो उन्होंने. ओके, आज ही तो देखा. मैं अभी काम, आई हैव वन क्वेश्चन, आई हैव वन क्वेश्चन. कौन सी दुनिया में काम करती है? आई हैव वन, सॉरी, आई हैव वन क्वेश्चन कि आपकी फैमिली में सबसे ज्यादा किसका करेक्टर किसी ने पसंद किया सबसे ज्यादा इस मूवी में? जब देखी नहीं तो कैसे पसंद कर सकते? कितने साल जर्नलिज्म किया है? आई एम नॉट जर्नलिज्म. सर, आपको चार बार मैं कह चुका हूँ कि किसी ने देखा ही नहीं है. ये जो काटा है सर, I'm talking about this. देखो, पुराने बोल रहे, नया है. सर, I'm talking about this. अच्छा है, थोड़ा सा कौला बाल है. हेलो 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 हेलो, या माय क्वेश्चन मंजरी, कैन यू टेल अबाउट योर रोल एंड आफ्टर लॉन्ग टाइम यू आर कमिंग ऑन द बिग स्क्रीन? चार बार बोलने के बाद कि किसी ने देखे नहीं है, फिर भी आप बोल रहे हैं, लेकिन कौन सा कैरेक्टर अच्छा लगा? सर, थोड़ा सा ट्रेनिंग वेनिंग दो यार इनको. हेलो, या इसलिए ये आप, इसलिए ये लोग आगे बैठे और वो बेचारा पीछे बैठा है. सो वो गेस्ट है सर, मीडिया से भी नहीं है. अच्छा, मीडिया का नहीं है, चलो ठीक है. माय क्वेश्चन टू मंजरी, इट टुक लॉन्ग टाइम टू कम ऑन बिग स्क्रीन एंड टेल मी अबाउट योर रोल. Why long time? Yeah, I just came 9 months back. Yeah, किसने को प्यार करूं? Released just like in September last year. So. ये लकी मैस्कॉट है. मैंने दो फिल्में की है इसके साथ. इससे पहले दोनों फिल्में हिट हुई है. कभी जाने तू या जाने ना. And किस-किस जाने तू या जाने, I was with him. Yeah. And किस-किस जो प्यार करूं? And now this film. तो मैं, मेरी तो तीसरी हिट मंजरी की वजह से तीसरी हिट मिलेगी. It's gonna be a hat trick now. Hat trick. So you tell me about the role of this. Well, I don't think I'm allowed to reveal too much about my role. And also it's a very difficult role to describe because she's changing throughout the film according to the situations she's coming across, how she's changing, how she's growing as an individual. So I will not be able to explain you properly. Till you watch the film, you'll understand. But in short, she's a very intelligent, strong-headed girl who will never let anything pull her down, and she will just come across, I mean, she'll come out to be a winner in any situation. So. Thank you. अभी यहाँ से सारे सवालों का जवाब हाना देगी आपको. हेलो बोलो सबको. बोलो हेलो. हेलो. और आपको कोई सवाल पूछना है फिल्म के बारे में? कोका. हमारे बीच में हमारी फिल्म के और भी कलाकार हैं. अश्लेषा, जिन्होंने चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया है, वो भी हमारे बीच में है. तो आई लाइक टू महक ठाकुर, वेलकम आल्सो.
she has done Come a good job. Come on the stage or, and huh. show yourself. Chaliye. And Ashok ji baithiye hamare saath hi hain manch pe. So guys, food and drinks have been served. Please enjoy the evening. And you can have a one-on-one press conference outside. Thank you so much. Shantanu, character chala do idhar charo screen pe characters. Charo character laga do sir ke sabke.